हेलो फ्रेंड, आज आपको देखेंगे सिंपल बोर्ड कनेक्शन कैसे बन पाएगा और क्या क्या इंसुलेटर लेगा। बटन स्टार्ट 5 पिन सर्किट 1 पीस स्विच 3 पीस रेगुलेटर 1 पीस इंडिकेट 1 पीस। और तीनों स्विच लेगा और एक रेगुलेटर लेगा और एक इंडिकेटर लेगा और एक फ्यूज लेगा। और कनेक्शन डायग्राम 1 5 पिन सॉकेट। बट पहले में रेड पेन फेज लेगा और ब्लैक पेन न्यूट्रल लेगा। पहले फेज लेगा तो कनेक्शन पॉइंट्स चलो वायरिंग कनेक्शन देगा। रेड पेन फेज लेगा और फ्यूज में फेज लोड देगा। और वन स्विच में सॉकेट ऑन करेगा क्योंकि ओवरलोड पड़ेगा तो स्पार्किंग होगा, स्विच में स्पार्किंग नहीं होगा। और वो जो रेगुलेटर है वो दोनों तार निकलेगा और वो इनर और आउटर, जो भी इनर करेगा चलेगा, जो भी आउटर करेगा चलेगा। वो स्विच में कनेक्शन लेगा और न्यूट्रल फेज में ब्लैक पेन लेगा तो होगा न्यूट्रल फेज। न्यूट्रल फेज 5 पिन सॉकेट टू इंडिकेट। वो दोनों जगह में न्यूट्रल फेज स्ट्रोक रहेगा। एक 5 पिन सॉकेट, दूसरा इंडिकेट में न्यूट्रल फेज। बताना में
कैसे बल्ब और फैन कनेक्शन देगा, वो बल्ब और फैन वो दोनों चलेगा तो न्यूट्रल फेज जरूर चाहिए। न्यूट्रल जाएगा और फेज जाएगा। न्यूट्रल जाएगा, एक स्विच हमारा बाकी है, इनको फेज देगा बल्ब में, फेज देगा और फेज देगा फैन में रेगुलेटर। इनको बाकी है न्यूट्रल फेज कनेक्शन स्ट्रोक है हमारा 5 पिन में और इंडिकेटर में स्ट्रोक, दोनों साइड में स्ट्रोक अच्छी। न्यूट्रल फेज दोनों साइड में, जो भी साइड में लेगा चलेगा। और ब्लैक पेन न्यूट्रल फेज और न्यूट्रल फेज इंडिकेटर में स्ट्रोक है, इंडिकेटर में जाएगा। तो कंप्लीट बोर्ड मेरा होगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। धन्यवाद।